Today we are going to learn class 5 English textbook series unit number 2. This is the poem Bird Bath, and let's learn the poem with full explanation in English to Hindi. This poem has been written by the poetess Evelyn Stein. Evelyn Stein is the poetess of this poem. And look at here, the bird is taking the bath. Okay, so ये जो पंछी है ये पानी में क्या कर रहा है, डुबकी लगा रहा है, यानी कि ये यहाँ पे नहा रहा है. बात लेना यानी कि नहाना, बर्ड यानी पंछी. So this is the poem it about it. The poetess shares her experience, what she watched, जो उसने देखा है. That she is saying, in our garden we have made such a pretty little pool. Poetess is saying that ये देखो, ये छोटा सा जो पूल है, जो ये कुंड है, ओके, तो उसके बगीचे, हमारे बगीचे में हमने एक छोटा सा पुल बनाया है, लाइक दिस, लाइंड विथ पेबल्स नीटली लेड. लाइंड यानी कि ये जो रचा हुआ है, ठीक है. पेबल्स मीन्स व्हाट? पेबल्स मीन्स ये छोटे छोटे जो कंकड़ है, पत्थर है व्हाइट कलर के, इनको अच्छी तरह से लगा लिया है. नीटली लेड, लेड यानी कि एक दिशा में, ठीक है. इसको इस तरह से राउंड राउंड इसको लगाया गया है पूल के बाजू में. फिल्ड विथ वाटर क्लीन एंड कूल, और इसके अंदर क्या है? स्वच्छ और शांत पानी भरा हुआ है. इन आवर गार्डन वी हैव मेड सच अ प्रीटी लिटिल पूल लाइंड विथ पेबल्स नीटली लेड फिल्ड विथ वाटर क्लीन एंड कूल. यानी कि हमारे बगीचे में हमने एक छोटा सा पुल बनाया है जिसमें छोटे पत्थरों को ठीक से लगाकर स्वच्छ और शांत पानी उसमें भरा हुआ है. Let's check what she is saying in the second stanza. Second stanza she is saying that when the sun shines warm and high, कि जब सूरज बहुत गर्म होता है, जो बहुत तेज धूप होती है, रॉबिन्स क्लस्टर राउंड इट्स ब्रिंक. रॉबिन्स यानी कि स्मॉल बर्ड्स, ये जो छोटे छोटे पंछी हैं, पक्षी हैं. क्लस्टर यानी कि ये समूह में आते हैं. राउंड इट्स ब्रिंक यानी कि वो इकट्ठा होते हैं. ब्रिंक यानी कि यहाँ पर देखिए, दिस इज द एज, ओके, ये जो एज है, ये किनारा, इसको ब्रिंक बोलते हैं. रॉबिन्स क्लस्टर राउंड इट्स ब्रिंक, तब छोटे पक्षी पुल के किनारे इकट्ठा हो जाते हैं. नेवर वन कम्स फ्लाइंग बाय बट विल फ्लटर डाउन टू ड्रिंक. फ्लटर यानी उड़ जाना. नेवर वन कम्स फ्लाइंग बाय बट विल फ्लटर डाउन टू ड्रिंक. हर एक छोटा पंछी पानी पीने के लिए धीरे से उड़कर नीचे आ जाता है. When the sun shines warm and high, robins cluster round its brink. Never one comes flying by, but will flutter down to drink. जब सूरज बहुत गर्म होता है तब छोटे पंछी पुल के किनारे इकट्ठा होते हैं और हर एक छोटा पंछी पानी पीने के लिए धीरे से उड़कर नीचे आता है. What she is saying in third stanza, that then they splash and splash and splash. Splash splash यानी छप छप करना पानी में, पंखों को ये छप छप आते हैं. Then they splash and splash and splash, spattering little showers bright. Spattering means what? की छोटे छोटे फुहारों को बिखेरना. Little showers bright all around till of they flash, singing sweetly their delight. Delight यानी के खुशी से, singing यानी गाना, sweetly यानी मधुर रूप से, ठीक है. सो तब वे पानी में छप छप करते हैं, छोटे छोटे फुहारों को चारों ओर बिखरते हैं और मधुर रूप से खुशी से वे गाना गाते हैं. Then they splash and splash and splash, spattering little showers bright all around till of they flash, singing sweetly their delight. तब वे पानी में छप छप करते हैं, छोटे फुहारों को चारों ओर बिखेरते हुए मधुर रूप से खुशी से गाना गाते हैं. So this is the poem it about it. Let's learn the stanzas once again in the rhythm. In our garden we have made such a pretty little pool, lined with pebbles neatly laid, filled with water clean and cool. When the sun shines warm and high, robins cluster round its brink. Never one comes flying by, but will flutter down to drink. Then they splash and splash and splash, spattering little showers bright, all around till of the flash, singing sweetly their delight. I hope कि आपको ये poem अच्छे से समझ में आई है. This is the poem about bird bath. Poetess has shared her experience, what she watched in her garden. Okay, so जल्दी ही मिलता है next lecture में.